أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم حاضرین اکرام معزز بزرگ عزیز دوستو اللہ رب العزت نے انسان کی کامیابی انسان کی رشد و ہدایت دنیا کے اندر اور آخرت کے لیے بھی دونوں جہاں میں ہدایت پانے کامیاب بننے کے لیے کچھ ذرائع پیدا فرمائے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے ذریعے سے انسان ہدایت پر آ سکتا ہے صراط مستقیم پر چل سکتا ہے قرآن کے احکامات کے مطابق زندگی گزار سکتا ہے اس میں سب سے پہلی چیز ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک اللہ رب العزت نے آپ کو دنیا کے تمام انسانوں کے لیے ہدایت کامیابی اور کامرانی کا ذریعہ بنا کر مبعوث فرمایا جتنے انبیاء دنیا میں آئے جتنے نبی دنیا میں آئے ہیں ہر نبی اپنی قوم کے لیے اپنے گاؤں قبیلے کے لیے ہدایت اور کامیابی کا ذریعہ تھا تو اسی طریقے سے ہمارے اور آپ کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے انسانوں کے لیے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ہدایت کا کامیابی کا اور کامرانی کا ذریعہ ہیں یہ سب سے پہلی چیز ہے انسان کی کامیابی کی اللہ رب العزت اپنے پاس سے جو احکامات نازل فرماتے ہیں اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان احکامات کو بندوں تک پہنچاتے ہیں دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں نبی کے علاوہ کہ بھئی ڈائریکٹ اللہ سے تعلق ہو اور جو بھی احکامات ہوں ان احکامات کو ڈائریکٹ اللہ سے لینے والا بنے
ऐसा कोई दुनिया का इंसान नहीं है। नबी की ज़ात दरमियान में आती है कि नबी क्या करता है, अल्लाह से लेकर बंदों तक पहुंचाता है। नबी को नबी इसीलिए कहा जाता है कि वो ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अहकामात को लेकर बंदों तक पहुंचाती है। सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक कबीले, किसी एक ख़ानदान, किसी एक गांव के लिए नबी नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के इंसानों के लिए और क़ियामत के सुबह तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए आपको अल्लाह ने नबी बनाया है। तो कामयाबी के जो चीज़ें ज़रिया बनती हैं उनमें से सबसे पहली चीज़ नबी की ज़ात है। जैसा कि कुरान कहता है, वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, नबी की शान में ये आयतें नाजिल हो रही हैं। कुरान कहता है कि नबी वो ज़ात है जो अल्लाह के पास से अहकामात को लेकर तुम तक पहुँचाएँ और वयुज़क्कीहिम तुमको पाक कर दें, वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा और तुमको किताब का इल्म और हिकमत सिखाएं। तो हमारे और आपके आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफात कुरान पाक में बयान फरमा दिए गए, उसमें से सबसे पहली सिफत यह है, वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा। इंसान की कामयाबी के लिए जो चीज़ें ज़रिया बनती हैं उसमें सबसे पहली चीज़ है नबी की ज़ात। दूसरी चीज़ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम पाक यानी कुरान शरीफ। कुरान शरीफ भी इंसान की कामयाबी का ज़रिया है, इसलिए कि कुरान के ज़रिए से ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम अहकामात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमा दिए। जितने अहकामात क़ियामत तक नाजिल होना था उन तमाम अहकामात को अल्लाह ने कुरान में जमा कर दिया। 6660 पर 6 आयतें हैं कुरान की, तो इन 6660 पर 6 आयतों में अल्लाह ने क़ियामत तक आने वाले तमाम अहकामात को अल्लाह ने कुरान के ज़रिए से नबी पर उतार दिया। तो दूसरी चीज़ इंसान की कामयाबी का ज़रिया जो चीज़ें बन रही हैं उसमें से सबसे पहली चीज़ नबी की ज़ात है, दूसरी चीज़ है कुरान पाक, तीसरी चीज़ है हज़रात सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की ज़ात मुक़द्दसा, हज़रात सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की पाकीज़ा अरवाह, हज़रात सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की ज़ातें हैं। अल्लाह ने अहकामात नबी पे नाजिल फरमाया और वो नाजिल जो हो रहा है वो कुरान की शक्ल में नाजिल फरमा दिया। अब नबी से लेकर सहाबा आगे कौम तक क़ियामत तक आने वाले इंसानों तक पहुंचा रहे हैं। तो सहाबा की जो ज़ात है ये बहुत ही बाबरकत ज़ात है और बहुत ही मुक़द्दस हस्तियां हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में कई जगह हज़रात सहाबा की तारीफ़ फरमाई है। والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان, ऐसी बहुत सारी आयतें हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रात सहाबा की तारीफ़ फरमाई और सबसे बेहतरीन तारीफ अल्लाह फरमा रहे हैं हज़रात सहाबा की रज़ियल्लाहु अन्हु, कि मैं इनसे राज़ी हो गया ये भी मुझसे राज़ी हो गए। ये अल्लाह की तरफ से हज़रात सहाबा को सर्टिफिकेट दिया जा रहा है, खुशखबरी दी जा रही है। तो सोचने की ज़रूरत है कि हज़रात सहाबा का मकाम कितना ऊंचा है। और हमारे अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि नबियों की ज़ात गुनाहों से पाक है, सहाबा की ज़ात गुनाहों से महफूज है, यानी कि नबियों से गुनाह नहीं होता। सहाबा से अगर कुछ
गलती हो जाए उस गलती पे अल्लाह सहाबा को टिकने नहीं देते। सहाबा से गलतियां हुई हैं, इससे कोई इनकार नहीं, लेकिन सहाबा की जात इतनी बाबरकत जाते हैं, सहाबा की मुबारक रूहें इतनी मुबारक रूहें हैं सहाबा की कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जब उनसे गलती हो जाती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत सहाबा को उस गलती पर टिकने नहीं देते, फौरन अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी गलतियों को माफ़ कर देते हैं। इसीलिए हमारे अहले सुन्नत अल जमात का अकीदा है कि नबियों की ज़ात गुनाहों से पाक है, सहाबा की ज़ात गुनाहों से महफूज है। कुरान पाक कहता है, सूरह फतह की आयतें हैं, खुतबे के दौरान जो मैंने आयतें तिलावत की है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि मोहम्मद अल्लाह के तरफ से रसूल बनाकर भेजे गए। वल्लदीन माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, और नबी के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो लोग हैं, अब यहां हजरत सहाबा की तारीफ हो रही है, नबी के साथ जो लोग हैं सहाबा की जमात है, वो जमात अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, कुफ्फार के लिए बहुत ही सख्त हैं, रुहमाउ बैनहुम, और अपने लोगों के लिए बहुत ही नरम दिल हैं, बहुत ही रहम दिल हैं, तराहुम, तुम उनको देखोगे, रुकअन सुज्जदा, कभी रुकू करते हुए कभी सजदा करते हुए, यबतगूना फज़लन मिनल्लाहि वरिदवाना, रुकू भी करते हैं सजदा भी करते हैं और उसके साथ साथ अल्लाह का फजल भी तलाश करते हैं, सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन अथरिस सुजूद। अल्लाह यहां और एक हजरत सहाबा की खसूसियत बयान फरमा रहे हैं, कसरत से सजदा करने की वजह से उनकी पेशानियों पर सजदे का निशान पड़ा हुआ है। यह हजरत सहाबा की तारीफ में कुरान बयान कर रहा है, अल्लाह की तरफ से ये आयतें उतरी हैं, सूरह मोहम्मद है, पारा नंबर 26 आखिरी आयत है ये सूरह मोहम्मद की, सूरह फतह की, सूरह फतह की आखिरी आयत है। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत सहाबा की तारीफ फरमाई है। हम तक जो दीन पहुंचा है उसमें से सबसे बड़ा जरिया हजरत सहाबा की जाते हैं, हजरत सहाबा की मुकद्दस अरवा हैं, मुकद्दस रूहें हैं, जिन्होंने तकलीफ़ों पे तकलीफ़ें उठाकर दीन हम तक पहुंचाया। अगर हजरत सहाबा की ज़ात को हटा दिया जाए दरमियान से, ना तो हमारे तक दीन पहुंचने का कोई ज़रिया नहीं कोई सबब। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में फरमाते हैं कि मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहो, जो बंदा मेरे सहाबा को बुरा भला कहेगा अल्लाह का उसके साथ जंग का ऐलान है। और एक हदीस में फरमाया गया कि मेरे सहाबा को गाली मत दो, मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहो, अगर तुम में से कोई मेरे सहाबा को बुरा भला कहेगा तो वह आदमी क़यामत के दिन मेरी शफाअत से महरूम हो जाएगा। तो सहाबा की ज़ात बहुत ही बाबरकत ज़ात हैं और बहुत ही मुकद्दस हस्तियाँ हैं, उनके लिए दुनिया में ही जन्नत वाजिब हो चुकी है। कई कई सहाबा के बारे में अल्लाह के नबी ने खुशखबरी दी कि ये सहाबी जन्नती हैं। एक मजलिस पे बैठे हुए थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत सहाबा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को नसीहत कर रहे थे, तो इसी दरमियान में 10 सहाबा का नाम लेकर अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये 10 सहाबा जन्नती हैं। उसमें से सबसे पहले हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, दूसरे हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु, तीसरे हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु, चौथे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु, पांचवें हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अन्हु, छठे हजरत तलहा रजी अल्लाह अन्हु, सातवें हजरत जुबैर इब्नुल अव्वाम रजी अल्लाह अन्हु, आठवें हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह रजी अल्लाह अन्हु, और आठवें नवे हजरत साद रदी अल्लाह अन्हु, दसवें हजरत सईद रदी अल्लाह अन्हु।
ये 10 सहाबा ऐसे हैं जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मजलिस में जन्नती होने की खुशखबरी दी। ऐसे सहाबा, और कुरान तो ऐलान कर दिया है रज़ियल्लाहु अन्हु कि अल्लाह भी उनसे राजी और वो भी अल्लाह से राजी। हजरत सहाबा की जमात बहुत ही ऊंची और बहुत ही बाबरकत जमात है, जिसके बारे में कुरान ऐलान कर दे, जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत तारीफ कर दे, तो उनके बारे में आज हम और आपको सोचने की जरूरत नहीं है। आज बहुत सारे लोग हजरत सहाबा पर उंगलियां उठाते हैं, हजरत सहाबा को बुरा भला कहते हैं, हजरत सहाबा के बारे में सोचते हैं कि भाई उनकी कुर्बानी क्या कुर्बानी है, हमारी कुर्बानी बहुत बड़ी है। बहुत सारे लोग ऐसे अल्फाज अपने ज़बान से निकाल देते हैं, और ये मुसल्लम बात है कि जो बंदा, जो मुसलमान हजरत सहाबा को हकीर समझेगा, वो उस आदमी को अल्लाह जन्नत की खुशबू भी नसीब नहीं करेंगे। मिसाल के एतबार से कोई बच्चा पैदा होता है माँ और बाप के ज़रिए से, बच्चा पैदा होने के बाद बच्चा बड़ा हो गया, चलने फिरने की ताकत उसके अंदर आ गई, कमाने की ताकत उसके अंदर आ गई, और कमाने का काबिल बनने के बाद वो बच्चा अपने बाप के ऊपर इल्ज़ाम लगाने लगा कि मेरा बाप कुछ भी नहीं है, मेरे बाप से मुझे क्या फ़ायदा मिला, मेरे बाप की क्या कुर्बानी है, मेरे बाप की मेहनत क्या है। अगर इस तरह के अल्फाज कोई बंदा कहता है तो दुनिया उसे नाफरमान कहती है, दुनिया वाले कहते हैं कि भाई कितना बेवफा बच्चा है, कितना नाफरमान बच्चा है कि अपने बाप की कदर नहीं करता। तो जितनी इंसान को अपने बाप की कदर करने की ज़रूरत है, उससे कहीं ज़्यादा हजरत सहाबा की कदर करने की ज़रूरत है। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, हमारा अकीदा है अहले सुन्नत अल जमात का कि नबियों के बाद पूरी दुनिया में सबसे बेहतरीन इंसान दुनिया में कोई हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु। नबियों के बाद सबसे नेक इंसान दुनिया में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, इसीलिए अल्लाह ने उनकी तारीफ़ कुरान में फ़रमाई। दसवें पारे में आपका तस्किरा आता है, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के लिए निकले, आपके साथ कौन थे? हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु। गार में क़याम करने की ज़रूरत पड़ी, गार में चले गए। गार में जाने के बाद उस रात की और उस गार में गुजरे हुए लम्हात को कुरान ऐलान करता है, कुरान उसको बयान करता है। सानिया इथनैन इद हुमा फिल गार, यहां गार सौर का तस्किरा हो रहा है कि गार सौर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन थे? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु। अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु की शान में बयान फरमाया कि अबू बकर मेरा हजर का भी साथी है, मेरा सफर का भी साथी है, और क़ियामत के दिन मेरे हौस के ऊपर, हौज़े कौसर पर भी मेरा साथी रहेगा। जब तक हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की सांस बाकी थी तब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। और हशर के मैदान में हौज़े कौसर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होंगे, वह हौज़ बहुत बड़ा होगा, और उस हौस से अल्लाह के नबी जिस आदमी को पानी पिला दें वो आदमी जन्नत का मुस्तहिक है। तो तमाम जन्नतियों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से हौज़े कौसर से पानी पिलाएंगे। तो उस वक्त भी हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाजू में खड़े रहेंगे। एक मरतबा अम्मी जान हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, रात का वक्त था, बाहर तशरीफ़ लाए अल्लाह के नबी और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा,
हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आसमान की तरफ देखा, आसमान पर सितारे चमक रहे थे। सवाल किया अल्लाह के नबी से कि अल्लाह के नबी, दुनिया में कौन ऐसा आदमी है जिसकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर हों? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि आयशा, दुनिया में एक इंसान ऐसा है जिसकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा हैं। अम्मी जान सोचने लगी कि शायद मेरे अब्बा का नाम आएगा, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो ज़ात कौन सी है, वो शख्स कौन है? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की नेकियाँ कितनी हैं? आसमान पर जितने सितारे हैं उससे भी ज़्यादा नेकियाँ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के। अम्मी जान को थोड़ा मलाल हुआ, थोड़ा गम हुआ कि भाई मकाम तो मेरे अब्बा का ऊँचा है और मेरे अब्बा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र के, हज़र के, सेहत के और बीमारी के साथी हैं, हर हाल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने वाली ज़ात है, लेकिन मेरे अब्बा का तस्किरा नहीं हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचान गए, अल्लाह के नबी फरमाने लगे कि आयशा क्या हुआ? तो अम्मी जान फरमाने लगें कि अल्लाह के नबी, मैं तो सोच रही थी कि मेरे अब्बा का नाम आएगा, लेकिन आपने मेरे अब्बा के नाम की जगह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम लिया, इसलिए कुछ तकलीफ़ हो रही है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा सुनो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की पूरी ज़िंदगी की नेकियाँ आसमानों के सितारों से ज़्यादा हैं, लेकिन ग़ारे सौर में एक रात की नेकियाँ तेरे अब्बा की पूरे आसमानों के सितारों से भी ज़्यादा हैं। एक रात की नेकियां हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की आसमान के सितारों से ज़्यादा हो गई। तो हज़रत सहाबा का मकाम इतना ऊंचा है, अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डायरेक्ट हज़रत सहाबा शागिर्द हैं। कुरान उतरता था, हज़रत सहाबा देख रहे थे, कुरान उतर रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसीना पसीना हो रहे हैं, ऐसे वक्त भी हज़रत सहाबा आपके साथ थे। हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु एक सहाबी हैं, बुखारी शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है, दरसे हदीस में ये रिवायत गुजर चुकी है कि अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठा हुआ था और इतना मैं करीब हुआ कि अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रान मुबारक मेरे रान पर आ गई, इतना मैं करीब हुआ, तो उसी वक्त अल्लाह के तरफ से वही उतरना शुरू हुई, तो इतना ज़्यादा बोझ मेरे ऊपर होने लगा कि मैं समझ गया कि मेरी रान अब टूट जाएगी, मेरा पैर टूट जाएगा, इतना ज़्यादा मेरे ऊपर वज़न होने लगा। तो जहाँ कुरान नाजिल हो रहा है वहाँ हज़रत सहाबा मौजूद हैं, अल्लाह के तरफ से सहाबा को सलाम पेश किया जा रहा है। तो ऐसे सहाबा मुकद्दस हस्तियां हैं, इनकी बड़ी कदर करने की ज़रूरत है। आज हम मस्जिद में बैठे हुए हैं, दीनदारी हमारी ज़िंदगी में बाकी है, तो इसका सबसे बड़ा ज़रिया हज़रत सहाबा की मुकद्दस हस्तियां। हज़रत सहाबा को अगर दरमियान से हटा दिया जाए तो हम तक दीन पहुंचने का कोई ज़रिया नहीं, कोई सबब नहीं। हज़रत सहाबा डायरेक्ट अल्लाह के नबी से कुरान लिया, डायरेक्ट अल्लाह के नबी से हदीस ली, डायरेक्ट अल्लाह के नबी से दीन लेकर हम तक पहुंचाया। तो ये हज़रत सहाबा की ज़िंदगियां हैं। आज कुछ लोग हज़रत सहाबा को गालियां देते हैं और बुरा भला कहते हैं, जो लोग हज़रत सहाबा को हल्का समझते हैं, हज़रत सहाबा की इज्जत नहीं करते, हज़रत सहाबा को बुरा भला कहते हैं, उन लोगों के बारे में फैसला है अहले सुन्नत वल जमात का कि वो लोग जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते, उन लोगों का जन्नत में दाखिल होना मुश्किल है। हज़रत सहाबा से अल्लाह के नबी ने पूछा कि ऐ मेरे सहाबा, मैं ये चाहता हूँ कि पूरे दुनिया के लोगों में, पूरे दुनिया के इंसानों में जितने लोग जन्नत के मुस्तहिक बनेंगे उसमें से तुम क्या हो जाओगे, चौथाई हिस्सा हो जाओगे, यानी कि पूरे दुनिया के जन्नती लोगों को चार हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए, चार जमातों में बांट दिया जाए, तो एक पूरी जमात तुम्हारी रहेगी,
सहाबा खुश हो गए, लेकिन अल्लाह के नबी खामोश नहीं रहे। दूसरी मरतबा अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सहाबा पूरे दुनिया के इंसान जो कि जन्नत के मुस्तहिक हैं उसमें से तिहाई हिस्सा तुम होंगे, यानी कि पूरी दुनिया के इंसान जो कि जन्नत के मुस्तहिक हैं, तमाम जन्नती लोगों को तीन जमातों में बांट दिया जाए तो एक पूरी जमात तुम्हारी रहेगी। तो हजरत सहाबा खुश हो गए, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां भी खामोश नहीं रहे। आगे अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जितने लोग दुनिया में जन्नत के मुस्तहिक हैं तमाम दुनिया के जन्नती लोगों में आधा हिस्सा तुम लोग रहोगे। तो ये हजरत सहाबा की शान है, ये हजरत सहाबा का मकाम है। एक लाख से ज्यादा सहाबा अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अकदस में रहा करते थे और आपके फैज से और आपके बरकत से आपके जात से हजरत सहाबा फायदा उठाकर इस्तेफादा करके दीन अपने जिंदगी में लाकर उस दीन को हम तक पहुंचाया है, कुरान को हम तक पहुंचाया, हदीस को हम तक पहुंचाया है। तो हजरत सहाबा का मकाम व मर्तबा बहुत ऊंचा है और हर सहाबी अल्लाह के नबी फरमाते हैं असहाबी कन्नुजूम बिअय्यिहिम इहतदैतुम इहतदैतुम, मेरे सहाबा सितारों के मानिंद हैं, जिसकी भी इक्तदा करोगे कि कामयाब हो जाओगे, जिसका भी तरीका इख्तियार करोगे कामयाब हो जाओगे। कितने सहाबा ऐसे हैं जिनके जरिए से आज हमें बहुत सारी चीजें मिली हैं, जैसा कि पर्दे का हुक्म सहाबा की तड़प थी, अजान जो आज पांच वक्त दी जाती है ये सहाबा की तड़प थी। सहाबा ने उस वक्त फिक्र किया कि भाई वो मुसलमान जो मस्जिद से दूर रहते हैं, जिनके घर दूर रहते हैं, उनको कैसे नमाज के लिए बुलाया जाए। तो इस तड़प की लाज रखते हुए अल्लाह ने अजान को ईजाद कर दिया, अजान को अल्लाह ने शुरू करवाया। पर्दे का हुक्म नाजिल हुआ सहाबा के सदक़े में, नमाज का हुक्म नाजिल हुआ तो सहाबा के सदक़े में, वजू तयम्मुम जितनी भी चीज़ें हैं इबादतें, तमाम इबादतों में अक्सर इबादतें सहाबा की तड़प और सहाबा की फिक्र की वजह से अल्लाह ने उन इबादतों को नाजिल फरमाया। और उनमें से कई इबादतें ऐसी हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिर्फ और सिर्फ हजरत अबू बकर और हजरत उमर रदी अल्लाहु अन्हुमा इन दोनों के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, इन दोनों की फिक्र और तड़प की वजह से अल्लाह ने बहुत सारे इबादतों को नाजिल फरमाया। तो हजरत सहाबा कोई मामूली इंसान नहीं, हमारे और आपके जैसे। आपका हजरत सहाबा का मकाम बहुत ऊंचा था, इसीलिए कुरान हजरत सहाबा की तारीफ करता है। हमारे लिए ज़रूरी है कि हजरत सहाबा को बुरा भला ना कहें, हजरत सहाबा की ज़ात पे उंगली ना उठाएं, बल्कि हजरत सहाबा के उसवे को अपनाने की फ़िक्र करें, हजरत सहाबा के तर्ज ज़िंदगी को अपनाने की फ़िक्र करें, हजरत सहाबा के अखलाक को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। यह हमारे लिए ज़रूरी है। अगर हमने इसकी कोशिश नहीं की बल्कि उल्टा हजरत सहाबा पर उंगलियाँ उठाते रहे, अगर हम ओहद पहाड़ के बराबर नेकियां लेकर आ जाएं तब भी अल्लाह हमारी मगफिरत नहीं करते, उन नेकियों से कोई फायदा नहीं होने वाला। तो इसलिए हजरत सहाबा का मकाम बहुत ऊंचा है, अल्लाह ने उनका मकाम जितना ऊंचा किया है उसी मकाम पे हजरत सहाबा को रखना है। अगर उस मकाम से नीचे गिराएंगे तो ये हजरत सहाबा के साथ जुल्म हो जाएगा, हजरत सहाबा के साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम को हजरत सहाबा के कदर को पहचानने की, हजरत सहाबा की अहमियत को पहचान कर हजरत सहाबा के नक्शे कदम पर चलने की, हजरत सहाबा के उसवे को और आपके अखलाक को अपने अंदर पैदा करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।